स्टार्ट करके हाजी साहब ने ना एक ऐसा फॉल्ट निकाला, 2 से 3 बार रिजवान भाई मीरपुर से आए हैं, इनकी गाड़ी का हमने इंजन किया था, एक आवाज़ नहीं जा रही थी, तो इनकी गाड़ी का चैन भी नया डाला, बूस्टर भी नया डाल दिया, एडजस्टर भी नया डाल दिया, लेकिन आवाज़ नहीं जा रही थी। भाई साहब 4 घंटे हो गए ना, 5-6 घंटे, 5-6 घंटे हो गए हैं, और अभी जो फॉल्ट इसका ट्रेस हुआ था कि इसका जो चैन है वो इसका अपना नहीं डला हुआ था, थोड़ा सा फ़र्क था, एडजस्टर इसका वो भी लूज़ था, उसका भी फ़र्क आ रहा था, और इसकी रीलिंग जो है उसका भी फ़र्क आ रहा था। तो हालांकि जेन्युइन लगाई गई फिर भी फ़र्क आ रहा था, थोड़ी सी उसमें भी लूजिंग थी। तो अभी क्या होता था, पहले दिखाएं जी चाबी कहाँ है, ये इधर आए, पहले इसको ऐसे घुमाते थे ना, तो सिर्फ क्या होता था कि ये केम घूमती थी, ये नहीं घूमती थी, और चैन बहुत ज़्यादा लूज़ होता था। लेकिन अभी इसको ऐसे घुमाने से पूरी केम घूम रही है, दोनों केमें और क्रैंक भी। तो अभी भाई साहब फॉल्ट क्लियर हो गया। हाँ जी, भाई साहब की इसी जुर्रत को सलाम है जी। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।